इधर सैलाब फैमिलियां पूरी आई हुई हैं सैलाब देखने, आपको नजर आ रही होंगी। ये देखें जरा सैलाब भी इनके लिए मजाक है। सामने आपको नजर आ रहा होगा इस टाइम बहुत ही स्पीड में पानी गुजर रहा है और ये सारे खड़े हैं सैलाब देख रहे हैं। देखें वो सर नजर आ रहा है आपको मगरमच्छ का, वो देखें वो जा रहा सामने का पानी देख वो देख अली शम्मो वहाँ पे डुबकी लगी है कि ये यहाँ पे देखिए जरा। अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू माय चैनल शैली व्लॉग्स। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। ये रहा मेरे साथ शम्स और आज हम देखने हैं सैलाब दरियाए रावी का। ये देखें जरा, आपको नजर आ रहा होगा इधर से इतना प्रेशर नहीं आ रहा, उस तरफ जो है दूसरी साइड पे ज्यादा प्रेशर है। क्यों शम्मो ऐसे ही है भाई? ये देखें मैं आपको दिखाता हूँ जाके सैलाब सारा जो आया हुआ है। ये देखें जी, ये आपको नजर आ रहा होगा पूरा जो पानी आ रहा है, पानी का बहाव। ये देखें ये सामने से नजर आ रहा है, इसके अंदर बहुत ही ज्यादा चीजें हैं। और हमने भी कहा वो देखें लोग चेक करें जो सैलाब देखने आए हुए हैं, नीचे उतर के लोग सैलाब देख रहे हैं। ये शम्स भी यहाँ पे सैलाब देखने आए। मैं कहा जाके सैलाब देख आए, जब तक हम सैलाब नहीं देख सकते तब तक लोहरी होने का हक नहीं अदा कर सकते, क्योंकि सारे लोहरी चले गए सैलाब देखने, हम अभी तक सैलाब नहीं देखने। चेक करें वाम का रश, चेक करें जो मोटरसाइकिलें लगा के देखें इधर सैलाब फैमिलियां पूरी आई हुई हैं सैलाब देखने, आपको नजर आ रही होंगी। ये देखें जरा। हाँ जी शम्मो आप बताओ आपको कैसा फील हो रहा है यहाँ पे आके? फील क्या हो रहा है, मैं तो ये देख रहा हूँ कि लोगों की फसलें तबाह हो गई। हाँ ये है, ये देखें बेचारे लोगों की फसलें, और इसमें मगरमच्छ सांप बड़ा कुछ आ रहा है इसके अंदर इंडिया से। वो देख शम्स तेरे हिंदू दादे की असलियां भी आ रही हैं बीच में। जो याद है जो छोटे होते असलियां जलाई थी तुम लोगों ने समुद्र में डाली थी? नहीं, वो देख है शुक्र है मुसलमान। अच्छा अच्छा, दादा हिंदू था। दादा भी मुसलमान था। चलो यार मुझे ये रांदगी हो रही है। आप लोग चेक करें ये सामने जो खाली स्पेशल सैलाब देखने, और यहाँ पे ये लोग फैमिलियों के साथ देखने आए हुए हैं। दूसरी साइड पे भी जाके आपको मैं बहाव दिखा देता हूँ, वहाँ पे भी बहुत ही ज्यादा बहाव है। वहाँ से फिर दोबारा इधर आएंगे क्योंकि वहाँ पे खड़े नहीं होने दे रहे, जिसकी वजह से क्योंकि वहाँ से प्रेशर ना बहुत ही जबरदस्त नजर आ रहा है पानी का, यहाँ पे इतना नहीं नजर आ रहा। ये देखें जैसे जैसे टाइम गुजर रहा है पानी का बहाव ज्यादा हो जा रहा है, और सामने ट्रेन जा रही है बहुत ही स्लो जा रही है। मेरे ख्याल में ट्रेन भी डर रही है कि पुल ना टूट जाए हैं शाम से। वैसे ही पानी के प्रेशर बहुत ही जबरदस्त तस्वीरें खींची हैं, चस आ गई है यार। यहाँ पे जो फोटोशूट किया ना हक अदा हो गया लोहरी होने का। चेक करें और दूसरी साइड पे भी चलते हैं, वहाँ पे जाके भी आपको दिखाता हूँ। वहाँ पे मना कर रहे हैं, वहाँ से छोटा सा क्लिप लेके दोबारा इधर आ जाएंगे। ठीक है शम्मो, चलो आज उधर चलते हैं, उधर जाके दिखाते हैं, फिर वापसी इधर आते हैं। A few moments later. ये देखें ये मनाजिर आपको मैं दिखा सकता हूँ लाइव जो सैलाब के इस टाइम। ये देखें ये पाकिस्तानी वाम सैलाब देखने आई हुई है लोहरी। चेक करें ये भी इनके लिए मजाक है सबके लिए। ये शम्स भी आया हुआ है, चेक करें जरा। ये लाहौरी अवाम के काम चेक करें जरा। ये देखें ये भी सैलाब भी इनके लिए मजाक है। सामने आपको नजर आ रहा होगा इस टाइम बहुत ही स्पीड में पानी गुजर रहा है और ये सारे खड़े हैं सैलाब देख रहे हैं। देखें रोड इन्होंने पूरा ब्लॉक किया हुआ है, पूरे रोड पे खड़े हुए हैं और ये सैलाब देख रहे हैं। चेक करें जरा कैसी पाकिस्तानी अवाम है जी। जंग लगती है तो बम धमाके देखने आ जाती है, सैलाब आता है तो सैलाब देखने आ गई है। देखें पूरी अवाम खड़ी हुई है इस टाइम। ये अपनी शम्मो सेठ भी सैलाब देखने आई हुई यार, हम भी सैलाब देखने आए हैं। क्यों शम्मो क्या देखने आए हो? मैं बस अभी सैलाब देखने आए सूरत हाल। बस उसने क्या है कि जब तक सैलाब नहीं देख सकते तब तक लोहरी होने का हक नहीं अदा कर सकते, इसलिए आज हम सैलाब देखने आएंगे। देखें जी आप भी सैलाब देखें सारा। ये देखें इस टाइम बहुत ही ज्यादा स्पीड में पानी हो गया, पहले पानी कम था, बहुत ही ज्यादा हो गया। ये देखें मगरमच्छ आपको मैं दिखा देता हूँ, वो सर नजर आ रहा है आपको मगरमच्छ का, वो देखें वो जा रहा सामने। ये देखें जी रात तक पानी बहुत ही ज्यादा कम था, इस वक्त पानी का बहाव आप चेक कर सकते हैं कितनी ही स्पीड में पानी आ रहा है।
वो देखें सारी पीछे से जगह आप देख सकते हैं डूब चुकी है इस टाइम। ये देखें बहुत ही जबरदस्त सैलाब है। हाँ शम्मो, आपको कैसा लग रहा है सैलाब देख के? आप ये बताओ मुझे, मजा आ रहा है आपको कि नहीं आ रहा? मजा तो आ रहा है, लेकिन जिस तरह से पानी आ रहा है ना, मेरे ख्याल से हाँ। यहाँ पे अगर आप गिरते हो ना तो आप जाके कराची में जाके मैं कराची में नहीं निकलूंगा, मैं फिर आपको यूके में जाके मिलूंगा, वहां पे जाके फिर आपको कहूंगा लो जी मैं पहुंच गया हूँ। ये सैलाब सारा जाना भला किधर? ये जाना कराची, कराची से समुंदर, और समुंदर से फिर यूके जाना। तूने यूके नहीं, आपको मैं इधर फेंक दूंगा, जाके नलका खोलूंगा, वहां से निकलोगे। नहीं, ये वाला पानी नहीं समझ चेक कर यार कितनी तेज स्पीड है इनकी। मैं अगर लोरी होने का हकदा कर दे, हम अभी तक सैलाब देखने नहीं गए। समो दूसरी साइड पे भी यार आप अवाम का रश चेक करें जी। ये जी लाहौरी अवाम है जो खाली सैलाब देखने आई हुई है जी, जिनको सैलाब से बहुत ही लगा हुआ है। ये देखें, और ये शमो साहब भी आए हुए हैं और ये मैं भी आया हूँ। दूसरी साइड पे चले, वहाँ पे ये देखो ये भाई भी सैलाब देखने आए हैं। हाँ जरा, और बस क्या हाल है? सैलाब देखने आयो? कहाँ से आयो देखने? लाहौर से ही। तो क्या आपको किसी ने क्या दिल में उठा कि मैं सैलाब देख के आऊँ जाके? बस ऐसे ही लोरी होने का हक नहीं था हुआ जब तक सैलाब नहीं देखना है, ऐसे ही है। बस दूसरी साइड पे चले शम्मो, वहाँ पे यार वहाँ पे नहीं है, इधर दूसरी साइड पे चले, चला जा जी। तो वहाँ का सैलाब भी मैंने आपको दिखाया कितनी स्पीड में पानी था, और यहाँ का पानी भी वहाँ से हम इधर आए हैं। इधर देख लें ये पानी है, यहाँ पे इतना मजा नहीं आ रहा जितना उस साइड पे पानी का देखने का मजा आ रहा था। ये देखें वहाँ पे जरा उस साइड पे वाम भी ज्यादा, उस साइड पे न्यूज वाले सारे इधर हैं। इधर खाली इन्होंने ये तार लगाई है, और ये देखें आपको मैं वाम का रश दिखा देता हूँ यार। यार ही होंगी आपको नजर, ये तार इधर इन्होंने लगाई है। पानी बहुत आ जो और ये शम्स भी मेरे साथ ही था। बस हम जा रहे हैं घर, आप लोगों के लिए स्पेशल सैलाब आप लोगों को भी दिखाने आए थे और खुद भी देखने आए थे। पानी चेक कर लें, वो देखें ऊपर ऊपर तक लग गया। और आपको क्या चाहिए पानी का? पानी पानी करते थे पाकिस्तानी, वहाँ पानी इंडिया ने छोड़ दिया। रावी का पानी वो देख अली शम्मो, वहाँ पे डुबकी लगी है कि ये यहाँ पे देखी जरा, एक मिनट देखी जरा, यहाँ पे अपने देखनी है किसी चीज की डुबकी लगी थी इसके अंदर, कोई चीज है यहाँ पे शम्मो। वो तो मेरे ख्याल से दूसरी साइड पे चलेगी होगी, यहाँ पे लगी थी, अब उधर जा रही होगी। चलेगी नहीं है जी, डुबकी पूरी जैसे कोई चीज मुंह पर निकाल के नीचे को नहीं जाती, वैसे पूरी डुबकी लगी थी। पता नहीं क्या था, बस ये अब सूरत हाल देख ले, ताजा सूरत हाल आप लोगों को दिखानी थी। और रावी रिवर है आपका, फ्लड का आपको हमने दिखाना था कि टूर करने आए हैं हम दोनों, शम्स और मैं, हम दोनों भाई टूर करने आए थे, स्पेशल लाहौरी होने का हक अदा करने आए थे। तो अभी आवाम आई जा रही है सैलाब देखने, सारे लोग आ रहे हैं। तो बस अब हम करते हैं वीडियो को यहाँ पे एंड, चलते हैं घर। तो इंशाल्लाह अब आपको मिलेंगे हम नेक्स्ट व्लॉग में, तब के लिए अल्लाह हाफिज, टेक केयर, बाय बाय।